आप अपने मोबाइल में अगर अलार्म लगाना नहीं जानते हैं तो कोई बात नहीं, आप 1-2 मिनट में आप अलार्म लगाना सीख जाएंगे। तो देखिए आपके पास एक क्लॉक नाम का फंक्शन आ रहा होगा। आपको जहाँ भी ये क्लॉक नाम का फंक्शन मिले आप उस पर डन कीजिए बस। फिर आपको सबसे पहले आप अलार्म ही नज़र आएगा। तो बस आप यहाँ से ही अलार्म को ऑन ऑफ कर सकते हैं और आप अलार्म लगा सकते हैं। धन्यवाद।